श्री रामकृपाल यादव माननीय ग्रामीण विकास राज्य मंत्री भारत सरकार एवं श्री संजीव चौरसिया माननीय विधायक दीघा के द्वारा पाटलिपुत्र स्टेशन से 19 कोचों की पूर्णतः वातानुकूलित गाड़ी संख्या 19669 19670 पाटलिपुत्र उदयपुर सिटी हमसफर एक्सप्रेस ट्रेन के परिचालन का हरी झंडी दिखाकर शुभारंभ किया। पटना से बिहार प्लस की रिपोर्ट। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।